Good morning, children. Today we are going to start a new chapter, that is chapter 4, Why Do Bees Buzz? Open page 28 of your reader, that is your literature book. Okay? So the name of the chapter is Why Do Bees Buzz? It is a question, ki bees buzz kyun karti hai? I hope you all must have seen a bee and we all are scared of bees. Hum sab bees se darte hain. Kyun? Kyunki bee kya karti hai? Dung maar deti hai. How do we come to know that a bee is near? We can hear the buzzing sound. Hame kaise pata chalta hai ki bee paas pe hai? Ki hame buzzing sound aati hai. Na? This is the buzzing sound made by the bee. When we hear this buzzing sound, especially when we are in a garden, under a tree, when we are somewhere in the lap of nature, we can hear this sound. And we immediately try to move away. Hum turant wahan se bhagne ki koshish karte hain, idhar udhar jaane ki koshish karte hain. Kyon? Kyunki hame dar lagta hai ki bee hame kya kar legi? Dung maar degi. Right, we try to move away because we know that a bee is near and if it stings, the sting is very painful. The sting hota hai, that is very painful. So we all have seen bees. They suck the nectar from the flowers and make honey. Bee kya karti hai? Flowers ka nectar suck karke honey banati hai. Ye aapne pehle padha hai. Now, children, why do bees buzz? Bee, ये जो buzzing sound आती है ये कैसे आती है? जो bees होती हैं ये अपने wings को जब beat करती हैं यानी move करती हैं जल्दी जल्दी तो उसमें से जो आवाज़ आती है that is the buzzing sound. Okay? ऐसे. So, in this lesson we are going to learn that why do bees buzz? Before I start, I'll go through the new words of the chapter. So, open page 28. Here down, here the new words are there. Buzz. The first word is buzz. That is sound made by the bees. Buzz, wo sound hoti hai jo bees ki sound hoti hai. Bzzz. Okay? Okay, now the next word is code word. That is secret word. We all have some code words. We use code words with our friends. If you want to communicate something to your friend, आपने कुछ code word, अगर बहुत सारे लोग हैं तो आप कोई code word रखते हो पहले से. अच्छा सब होंगे ना, मैं तुम्हें ये नहीं बोलूँगा, मैं ऐसे बोलूँगा. So you keep a secret word, code word, कि इसकी जगह ये बोलूँगा तो समझ जाना कि मैं ये बोल रहा हूँ. कुछ ना कुछ ऐसे आप करते हो, right? You do it. You code your message, right? To keep it a secret. इसीलिए उसको बोलते हैं सीक्रेट वर्ड. नाउ द थर्ड वर्ड इज हम. हम इज अ लो कॉन्टिन्यूस साउंड. धीरे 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 जो आवाज़ आती रहती है लगातार, उसको हम बोलते हैं. जब बीज बस करती हैं तो वो साउंड कौन सी साउंड होती है उनकी? ये कंटिन्यूसली आती है. दिस इज द बजिंग साउंड. सो उसको हम बोलते हैं, राइट? बीट, आई ऑलरेडी टोल्ड यू, बीट क्या होता है? टू मूव. जो बीज हैं वो अपने विंग्स को मूव करती हैं यानी बीट करती हैं, ठीक है? जब जल्दी जल्दी, व्हेन द बीज बीट देयर विंग्स क्विकली, दैट मींस दे आर मूविंग देयर विंग्स. ओके, नाउ लेट्स गो टू पेज 29. ओके, द नेक्स्ट वर्ड इज पॉलिनेटर्स. Animals are things that help in pollination. Animals या फिर things जो pollination में help करते हैं उनको हम pollinators बोलते हैं. First of all, what is pollination? आपको तो ये भी नहीं पता कि pollination क्या होता है. You all must have seen flowers. Yes? Flowers देखे हैं आपने? तो हर फ्लावर में येलो कलर का पाउडर होता है, सब्सटेंस होता है. येलो पाउडरी सब्सटेंस इज देयर इन द फ्लावर. ओके,
कई बार आप जब फ्लावर को प्लक करते हो तो वो येलो सब्सटेंस आपके फिंगर्स पे लग जाता है, राइट? वो जो स्टिकी सब्सटेंस होता है ना बच्चों, उसको हम बोलते हैं पॉलन। ये आप पिक्चर पे भी देख सकते हैं, पॉलन ग्रेन्स लिखा हुआ है ये येलो को, ओके, दिस इज पॉलन। एंड व्हाट हैपन्स, ये पॉलन्स ही रिप्रोड्यूस करते हैं अनदर प्लांट, अनदर फ्लावर्स, अनदर प्लांट्स। सिर्फ एक, ये एक एग्जांपल है एक फ्लावर का, ऐसे सारे फ्लावर्स के साथ होता है, राइट? जैसे ह्यूमन बीइंग्स बेबीज को रिप्रोड्यूस करते हैं, या एग्स एनिमल्स, कुछ एनिमल्स बेबीज को रिप्रोड्यूस करते हैं, कुछ दे ले एग्स, ठीक है? इसी तरह प्लांट्स को रिप्रोड्यूस करने के लिए क्या चाहिए? पॉलन। जब आपकी बम्बल बी प्लांट के ऊपर, फ्लावर के ऊपर बैठती है, उसका नेक्टर सक करती है, उसका नेक्टर पीती है, कलेक्ट करती है हनी बनाने के लिए, तो उसके फीट पे या बॉडी पे ये पॉलन स्टिक कर जाते, चिपक जाते हैं, ठीक है? फिर जब वो फ्लाई करके दूसरे फ्लावर पे जाकर बैठती है, फिर से वो क्या कर रही है? वो पॉलिनेशन नहीं कर रही है। उसे नहीं पता कि दैट बी इज़ अ पॉलिनेटर, उसे नहीं पता दैट बी दैट इट इज़ अ पॉलिनेटर। ये हमें पता है कि बी इज़ अ पॉलिनेटर, बिकॉज जब वो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर जा रही है, उसके ऊपर बैठ रही है, तो वो एक फ्लावर का पॉलन दूसरे फ्लावर पे ट्रांसफ़र कर रही है, इसीलिए उसको हम पॉलिनेटर बोलते हैं। क्योंकि जो एक पॉलन, एक फ्लावर का पॉलन दूसरे फ्लावर पे जब जाता है, तो न्यू प्लांट या न्यू फ्लावर रिप्रोड्यूस होता है, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? पॉलिनेशन। द प्रोसेस इज नोन एज पॉलिनेशन। और पॉलिनेशन जिसकी वजह से हो रहा है उसको हम क्या बोलते हैं? पॉलिनेटर। Butterflies and bees, and there are many other insects also, small insects, they are called pollinators, okay? So, children, the bees transfer the pollen from one flower to another, which helps in the growth of new plant. That is known as pollination. Flower cannot walk and transfer their pollens. क्या ये first flower खुद जाकर अपना pollen दूसरे flower को दे सकता है? नहीं, they cannot. कौन transfer करता है? Small insects like bees, butterflies, एक flower का pollen दूसरे flower को transfer करते हैं, इसीलिए इनको हम pollinators बोलते हैं, right? I hope the meaning of pollinators is clear. Now the next word is sprout. Start to grow. Sprout मतलब grow करना शुरू हो जाता है जब। तो आपने sprouts खाते हो? You all like to eat sprouted pulses, sprouted grams. They are very good for your health. You should include them in your diet. Sprouts means when small roots starts coming from the seed. We call it sprouts. आपने class 3 में germination की activity करी थी, right? उसमें क्या हुआ था? जब आपने ग्राम्स को सोक किया था तो उसमें से रूट्स निकल आए थे, राइट? तो वो क्या बन गया था? जब रूट्स निकल आते हैं ग्राम्स से, तो उसको हम बोलते हैं स्प्राउट्स। स्टार्ट टू ग्रो, जब ग्रो करना शुरू हो जाता है, उसमें से क्या ग्रो हुआ था? रूट्स ग्रो हुए थे, इसलिए हम उसको स्प्राउट बोलते हैं। द मीनिंग ऑफ स्प्राउट इज स्टार्ट टू ग्रो। द नेक्स्ट वर्ड इज लाइवली। लाइवली मीन्स समथिंग फुल ऑफ एनर्जी, एनर्जेटिक, जिसमें बहुत यू नो एनर्जी है, एंथुजियाज्म है, कि बस यू नो बबली पर्सन, जिसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी है, राइट? द नेक्स्ट वर्ड इज क्विवरिंग। क्विवरिंग मीन्स शेकिंग, कंटिन्यूसली मूविंग, जो हिलता ही रहता है, यानी कांपना, राइट? जो स्टेबल नहीं है। नाउ गॉड फादर्स, पीपल हु हेल्प इन डेवलपिंग समथिंग, गॉड फादर्स वो होते हैं जो किसी चीज़ को डेवलप करने में हेल्प करते हैं। चलो, फादर इज़ अ पर्सन हु हेल्प्स अ चाइल्ड टू ग्रो एंड डेवलप, राइट? सेम वे गॉड फादर्स आर द पर्सन हु हेल्प इन डेवलपिंग समबडी। दे आर नॉट द रियल फादर, बट दे आर एज गुड एज रियल फादर, सो वी कॉल देम गॉड फादर्स। हम बीज को गॉड फादर्स बोलते हैं, क्यों बोलते हैं?
क्योंकि वो एक नए प्लांट को या न्यू फ्लावर को डेवलप करने में हेल्प करती हैं। हेल्प क्या करती है, वो उन्हीं का मेन रोल होता है, द मेजर रोल प्ले इज प्लेड बाय द बीज बटरफ्लाइज। ठीक है, तो हम इसलिए बीज को गॉडफादर्स बोलते हैं। बीज आर द बजिंग गॉडफादर्स ऑफ मैनी न्यू प्लांट्स। बहुत सारे न्यू प्लांट्स हैं जो उनकी गॉडफादर हैं, यानी उनको हेल्प करने वाली, उनको डेवलप करने वाली हैं, उनकी वजह से ही वो डेवलप हुए हैं, उनकी एग्जिस्टेंस ही उनकी वजह से है, राइट? हम उन वो दे आर बीज रियल फादर तो नहीं है प्लांट के, बट वो फादर का ही रोल कर रही हैं। जैसे फादर बच्चे को डेवलप करते हैं, वैसे ही बीज डेवलप कर रही है न्यू प्लांट्स को। तो जिन प्लांट्स को बी ने डेवलप किया है, वो बी के बी उनके लिए क्या हो गया, उन फ्लावर्स के लिए बी इज अ गॉड फादर, राइट? सेगमेंटेड हैविंग डिफरेंट पार्ट्स। बेटा बीज को आपने देखा होगा, ये देखो इस पिक्चर में भी देखो आप, आई शो यू। एक डार्क ब्राउन है, एक येलोइश है, फिर डार्क ब्राउन, ऐसे अलग अलग पार्ट्स होते हैं बीज के। और वो स्पीड ब्रेकर होता है ना, जैसे स्पीड ब्रेकर पे बम्प होते हैं, वो कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे, ऐसे ही बी की बॉडी होती है। ठीक है, तो बी के अलग अलग पार्ट्स होते हैं, सेगमेंट्स होते हैं, वो सेगमेंटेड होती है उसकी बॉडी। उसकी बॉडी ऐसे बम्प में बनी होती है ना। व्हाट इज बम्पी, मैंने आपको पहले ही बता दिया सेगमेंट में ही बम्पी का मीनिंग। अनइवन, नॉट वेरी स्मूथ, समवेयर अप समवेयर डाउन। Sometimes when we move on the road, we feel lot of jerk because the road is not even. Road even नहीं होती, bumpy होती है, speed breakers बहुत सारे होते हैं। आपके school के पास में जो road है उस पर भी बहुत सारे speed breakers हैं, आप सबने experience किया होगा jerk, jerk मतलब झटके, right? इसी तरह जो B की body है वो भी smooth नहीं है, वो कैसी है, bumpy है, okay? Now children, due to the pandemic, very less people move out of their houses only for their work, right? So you must have seen in the news that lot of animals are loitering around in the cities and villages. Pahad ke side bahut ho raha hai aajkal, news mein aa raha hai ki sher dikha, cheetah dikha, वो घूम रहे हैं, बैठे हुए हैं, वो हिला ही नहीं कितनी देर तक। क्यों? क्योंकि हिल स्टेशंस पे तो इन लोगों का मूवमेंट है ही नहीं, और सिटीज़ में भी बहुत कम है, सिर्फ ज़रूरत के लिए ही लोग बाहर निकल रहे हैं, राइट? आप वैसे भी अर्ली मॉर्निंग अगर उठो, घर के बाहर जाओ या अपने गार्डन में जाओ, तो आपको आवाज़ें सुनाई देंगी चर्पिंग ऑफ बर्ड्स की, एनिमल्स की, इंसेक्ट्स की साउंड आती है, रात में भी आती है, टों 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 टों, झिंगुर की आवाज़, राइट? दोज हु हैव बीन टू द विलेज, यू मस्ट हैव एक्सपीरियंस, व्हेन यू गो आउट अर्ली इन द मॉर्निंग, यू कैन हियर लॉट ऑफ साउंड्स ऑफ डिफरेंट एनिमल्स फ्रॉम फार अवे। जो लोग विलेज में रहते हैं उनको भी, उन्होंने एक्सपीरियंस किया होगा, क्योंकि विलेज के साइड में तो जंगल वगैरह होता है, तो वहाँ से तो बहुत सारे एनिमल्स की साउंड आती है दूर से, सियार की और अलग अलग एनिमल्स की। सिटीज़ में भी आवाज़ आती है, बर्ड्स की चर्पिंग की आती है, इवनिंग में भी हमें बर्ड्स की चर्पिंग साउंड आती है, इंसेक्ट्स की आवाज़ आती है। हमें ये जो नेचर की साउंड्स हैं, ये अलग अलग एनिमल्स, इंसेक्ट्स, इनकी जो आवाज़ें हैं, इनको इन्जॉय करना चाहिए, राइट? ये साउंड्स को बहुत ज़रूरी है इन्जॉय करना, ये हमें काम करती हैं। अगर आप आइज बंद करके इन साउंड्स को सुनो तो आपको बहुत रिलैक्स फील होता है बेटा। जनरली एवरीबडी इज सो बिजी दैट वी डोंट नोटिस एंड एन्जॉय दिस साउंड्स। हम लोग इतने ज़्यादा बिजी हैं कि कभी भी हम इन साउंड्स को नोटिस नहीं करते और इनको इन्जॉय नहीं करते। हर समय तो ट्रैफिक की आवाज़ आती है, आजकल ट्रैफिक कम है, तो इन साउंड्स को इन्जॉय आप कर सकते हो। फील दीज साउंड्स, क्लोज योर आइज एवरीबडी, आफ्टर दिस वॉचिंग द वीडियो यू हैव टू क्लोज योर आइज एंड फील द साउंड्स अराउंड यू। फिर आप मुझे बताना कि आपको कौन सी साउंड सुनाई दे रही है, ओके? दी साउंड्स काम्स आर सोल्स। हमें शांति मिलती है जब हम ऐसी आवाज़ों को एकदम आँख बंद करके कॉन्सेंट्रेशन से सुनते हैं। तो नाउ वाई डू एनिमल्स मेक साउंड्स, एनिमल साउंड क्यों निकालते हैं? बिकॉज आपने छोटी क्लासेस में एनिमल्स की साउंड पढ़ी है ना,
वो ये बताने के लिए आवाज़ निकालते हैं कि ये मेरी टेरिटरी है, यहाँ मत आना कोई दूसरा एनिमल. सो दे मेक साउंड्स टू वॉर्न द अदर एनिमल्स दैट डोंट एंटर माई रीजन, माई एरिया, माई टेरिटरी. दे ऑल्सो मेक साउंड्स व्हेन दे आर हैप्पी, जब खुश होते हैं तो भी साउंड्स निकालते हैं. आप भी खुश होते हो तो आप क्लैपिंग करते हो ना, इसी तरह एनिमल्स खुश होते हैं तो वो क्लैपिंग नहीं कर सकते, वो आवाज़ निकालते हैं. जब अपने फ्रेंड्स को बुलाना होता है तो आप चिल्ला के बुलाते हो, ऐसे एनिमल्स भी अट्रैक्ट करते हैं अपने फ्रेंड्स को बुलाने के लिए, आवाज़ निकालते हैं, और एक दूसरे से बात करने के लिए भी साउंड्स निकालते हैं एनिमल्स. नाउ वी आर गोइंग टू रीड द चैप्टर. ओके, पेज 28. फर्स्ट वी विल रीड दिस. बिफोर यू रीड, हैव यू एवर ट्राइड टू लिसन केयरफुली टू द साउंड्स अराउंड अस? व्हेन वी फील दैट एवरीथिंग इज क्वाइट, वी कैन स्टिल हियर द साउंड्स ऑफ एनिमल्स, इंसेक्ट्स or birds around us, especially when we are near a tree or a garden. Different animals, insects or birds make different kinds of sounds and for different reasons. Maine aapko reasons explain kiye. Yes? Now read the following story to know more about one such sound. Ye jo aapka before you read hai, ye maine aapko already explain kar diya hai. Theek hai? So students, we have never thought that why do bees buzz? We have often heard the bees buzzing. पर क्या हमने कभी सोचा कि बीज ऐसी आवाज़ क्यों निकालती हैं? हमने हमेशा ही अक्सर सुना है बीज जब पास में बी आती है तो ऐसी साउंड आती है, पर क्या हमने कभी सोचा कि ऐसा क्यों है? नहीं. बीज आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर एनवायरनमेंट बिकॉज दे हेल्प इन पॉलिनेशन. सो दे आर कॉल्ड पॉलिनेटर्स बिकॉज दे हेल्प मैनी न्यू प्लांट्स टू ग्रो. चिल्ड्रन लाइक पेरेंट रेज देयर चाइल्ड इज इन सेम वेज बीज डू. They are not the real parent of the flower. वो flower का real parent नहीं है, पर क्योंकि new flowers grow उनकी वजह से हो रहे हैं, इसीलिए हम उनको क्या बोलते हैं? Godfather bee बोलते हैं. Bees are very important cause they help new plants grow. And if new plants don't grow, we won't survive. New plants नहीं होंगे तो हम survive नहीं कर पाएंगे बच्चे. Plants play a very important role in our lives. So we must save all the animals, birds, insects. हम animals का insects का habitat रहने की जगह सब खराब कर देते हैं, destroy कर देते हैं, destruct कर देते हैं. As a result, हमारी birds, insects, animals decrease हो रहे हैं. तो हमको वो नहीं करना है. अगर वो decrease होंगे तो pollination कम हो जाएगा. Pollination कम होगा तो plants कम होंगे, new plants नहीं grow कर पाएंगे. और प्लांट्स कम होंगे तो ऑक्सीजन कम आएगी, ऑक्सीजन कम आएगी तो हम ब्रीथ क्या करेंगे. सो सब कुछ कनेक्टेड है, इट इज़ ऑल लिंक्ड. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट विद द चैप्टर. बज़. हे, व्हाट्स ऑल दैट बज़ अबाउट? इज इट अ कोड वर्ड यूज्ड बाय द बीज टू कॉल देयर फ्रेंड्स और अ हम ऑफ एक्साइटमेंट व्हेन हनी इज स्पॉटेड? अब ये साउंड क्या है? क्या ये कोडवर्ड है बीज अपने फ्रेंड्स को बुलाने के लिए? क्या ये कोडवर्ड यूज़ करते हैं? या फिर एक्साइटेड हो जाते हैं जब वो हनी को देखते हैं तो बजिंग साउंड निकालते हैं. बीज, पर्टिकुलरली बम्बल बीज, मेक अ लाउड बजिंग साउंड एज दे फ्लाई. जो बीज होते हैं, स्पेशली जो बम्बल बीज होते हैं, वो बहुत ज़्यादा तेज बजिंग साउंड निकालते हैं जब वो फ्लाई करते हैं. द साउंड इज मेड व्हेन द विंग्स बीट अप एंड डाउन. जो बीज के विंग्स हैं जब वो अप एंड डाउन होते हैं तो जो आवाज़ निकलती है उसको उसी से ही बजिंग साउंड निकल, उसी वही दैट इज द बजिंग साउंड. द स्मॉलर द विंग्स द फास्टर द बीज हैव टू बीट देम इन ऑर्डर टू फ्लाई. जितने छोटे विंग्स होंगे बीज को उतना ज़्यादा जल्दी जल्दी उसको बीट करना पड़ेगा, मूव करना पड़ेगा उड़ने के लिए. एंड द क्विकर दे बीट द लाउडर द बस. जितनी तेज़ी तेज़ी वो जल्दी जल्दी जितना जल्दी वो बीट करेंगे विंग्स को उतनी ही लाउड आवाज़ होती है बज, उतना ही लाउडर बज होता है. बीज ऑल्सो बज टू डू समथिंग वेरी यूजफुल. दे कैरी पॉलन फ्रॉम वन फ्लावर टू द अदर लाइक पोस्टमैन डिलीवरिंग लेटर्स. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू दिस. बीज बज करते हैं कुछ बहुत स्पेशल काम करने के लिए भी. बज करने का मतलब भी ये है कि वो अपने विंग्स को बीट कर रहे हैं.
और वो बस क्या कर रहे हैं, यानी कि एक फ्लावर से पॉलन लेके दूसरे फ्लावर जा रहे हैं. उड़ने के लिए उनको विंग्स तो अपने बीट करने ही पड़ेंगे. तो द बी ऑल्सो बज टू डू समथिंग वेरी यूजफुल, बहुत यूजफुल है पॉलिनेशन तो, राइट. पॉलन इज द पाउडरी ग्रेन ऑन फ्लावर्स. पॉलन हेल्प्स प्लांट्स टू मेक सीड्स. बीज आर एक्सलेंट पॉलिनेटर्स. थैंक्स टू देम मेनी न्यू प्लांट्स ग्रो एंड स्प्राउट ऑल अराउंड. बिकॉज बीज पॉलिनेटर्स हैं इसलिए न्यू प्लांट्स बहुत सारे अगल बगल उगते हैं, उगना शुरू हो जाते हैं. स्प्राउट मीन्स स्टार्ट टू ग्रो. किसकी वजह से? बी की वजह से. आपको मैंने एक्सप्लेन किया है कैसे. जब बी इस फ्लावर से पॉलन वहाँ बैठी, उसने नेक्टर कलेक्ट कर रही है. ये पॉलन जो है उसकी बॉडी पे या फीट पे स्टिक हो गया, फिर वो जाके दूसरे प्लांट पे बैठ रही है, दूसरे फ्लावर पे बैठ रही है, वहाँ पे वो पॉलन गिर जा रहे हैं. जब वो उसके आगे लॉइटर कर रही है, उड़ रही है, इधर उधर डांस कर रही है, वहाँ पे गिर जा रहे हैं, वहाँ न्यू फ्लावर्स आ रहे हैं, ऐसे फ्लावर्स बढ़ रहे हैं. तो हु इज़ पॉलिनेटिंग? Bees are pollinating. That's why bees are the pollinators, right? Bees are helping in pollination. Thanks to them, many new plants. उनकी वजह से new plants grow कर रहे हैं हर तरफ. How do these tiny grains of pollen stick to the bees' feet? ये मैंने explain किया आपको. Bees के feet पे ये pollen कैसे चिपक जाता है? When bees sit on a flower to suck honey, the grains of pollen stick to their feet and bodies. जब bees किसी flower पे बैठती हैं honey के लिए, honey suck करने के लिए, तो जो pollen होता है उस flower का वो उनकी body पे, feet पे चिपक जाता है. Then when the same bees buzz near a flower and perform a lively dance, जब वो flower के, दूसरे flower के या उसी flower के आस पास buzz करते हैं या लाइवली डांस मीन्स एनर्जी से भरा, एक्साइटमेंट से डांस करती हैं, शेक करती हैं, हिलती हैं, इधर से उधर मूव करती हैं, स्टेबल नहीं रहती हैं, तो क्या होता है, जो प्लांट, जो पॉलन उनकी बॉडी पे चिपका था वो कहीं भी गिर सकता है. ये दूसरे फ्लावर्स पे भी गिरता है. द बीज देन फ्लाई टू अदर फ्लावर्स वेयर दे लीव द पॉलन बिहाइंड टू पिक अप न्यू वंस. फिर वहाँ पे वो उस फ्लावर का पॉलन यहाँ गिर गया, इस फ्लावर पे जो चिपका वो दूसरी जगह गिर गया. ऐसे ये प्रोसेस उनका चलता ही रहता है, राइट. इट इज कंटिन्यूसली गोइंग ऑन. द प्रोसेस कंटिन्यूज. बीज आर द बजिंग गॉड फादर्स ऑफ मैनी न्यू प्लांट्स दैट ग्रो अवे फ्रॉम द पेरेंट ट्री. अब एक फ्लावर यहाँ पे है, यहाँ से उसने पॉलन्स कलेक्ट की और दूसरे फ्लावर पे जो दूसरे तरीके का था वहाँ पे गिर गया आसपास. वो फ्लावर, वो पॉलन इस फ्लावर का है, राइट, द फर्स्ट फ्लावर का. बट वो क्या हो रहा है, वो ग्रो कहाँ कर रहा है, काफ़ी दूर. तो वो पेरेंट ट्री से बहुत दूर या पेरेंट प्लांट से दूर ग्रो कर रहा है. उसको तो पता भी नहीं है कि उसका पार्ट कहाँ गया, उसका पॉलन कहाँ पे गया. इसीलिए बीज को गॉड फादर बोलते हैं, बिकॉज बीज की वजह से ही वो ग्रो कर रहा है, राइट. न्यू प्लांट्स आर ग्रोइंग. ओके, कैन यू हियर योर ओन ब्रेथ? यूजली नॉट. हमें अपनी सांसों की आवाज़ आती है क्या? नहीं. बट बी की ब्रीदिंग साउंड आती है. यस, दैट इज बिकॉज द बज इज ऑल्सो द साउंड ऑफ द बी ब्रीदिंग. जब बी सांस लेती है तो भी बज की साउंड होती है, वो भी उसकी बजिंग साउंड है. इट हैज़ अ स्मॉल सेगमेंटेड बॉडी. बी की बॉडी बहुत छोटी सी है और वो सेगमेंट्स में है, टुकड़ों में. आई हैव शोन यू, ये देखो अलग अलग कलर्स है. बी की बॉडी अलग अलग सेगमेंट्स में है, राइट. तो जो उसके सेगमेंट्स हैं, जब वो ब्रीथ करती है, सो व्हेन इट ब्रीथ्स, तो एयर गेट्स ऑन अ रोलर कोस्टर राइड. रोलर कोस्टर राइड पता है आपको? तो एयर भी रोलर कोस्टर राइड पे आती है और उसके जो बम्पी पार्ट है, बॉबी, उसकी बॉडी बम्पी है, तो उसकी बॉडी पे जो बम्पी पार्ट्स हैं उसके बीच में, क्योंकि बम्प है, दो बम्प के बीच का जो स्पेस है उसमें से एयर पास होती है, तो ऐसी आवाज़ आती है, उससे बस साउंड आती है. ज़, ज़, क्योंकि वो रब होती है उसकी बॉडी से, एयर जा रही है. साउंड्स प्रिटी एक्साइटिंग, डजंट इट? Aren't those busy bees truly amazing? अच्छी है ना बीज, बहुत अमेजिंग है.
कितनी हेल्प करती हैं आपको, आपको पता ही नहीं था कि बीज आपके लिए कितनी इम्पॉर्टेंट है, राइट? एंड चिल्ड्रन, द ऑथर ऑफ दिस स्टोरी इज नाबनीता देशमुख. शी इज़ एन इंडियन राइटर हु हैज़ रिटन मैनी राइम्स एंड शॉर्ट स्टोरीज फॉर चिल्ड्रेन. ओके, आप लोगों के लिए, बच्चों के लिए बहुत सारी उन्होंने पोम्स और स्टोरीज लिखी हैं, राइट? शी इज़ द ऑथर ऑफ दिस चैप्टर ऑल्सो. ओके, आई होप नाउ यू ऑल नो दैट वाई डू बीज बज. नाउ यू हैव टू क्लोज योर आईज एंड फील द साउंड अराउंड यू. एंड नाउ आफ्टर फीलिंग द साउंड अराउंड यू, वॉट डू यू लिसन? यू हैव टू व्हाट्सएप मी. व्हाट्सएप पे अभी ग्रुप पे आप लोग ये वीडियो देखने के बाद मुझे टेक्स्ट करो, मैसेज करो कि आपको किस चीज़ की आवाज़ सुनाई दे रही है. ओके, थैंक यू चिल्ड्रेन, हैव अ लवली डे अहेड.